तो आप लोगों ने आवाज़ सुना है इंट्रो स्कूटी का। इसका जो है ये देख सकते हो, ये पंखा जो है किक सेट का पंखा है जो टूट गया है। एक बोल्ट ढीला हो गया था, उसका बाद ये टूट गया है। अभी साउंड बहुत ख़राब साउंड आ रहा है, तो लोगों एक आदमी ने लेके आया मुझे, ये चेक कर लो। और मैंने चेक किया, खुल के देखा, ये पंखा टूट गया है। तो इस ये जो बेल्ट है, बेल्ट का साथ में ही रहता है। अगर ये टूट गया तो गाड़ी तान भी नहीं होगा और गाड़ी हीट भी ज़्यादा होगा ये टूटने से।